हाय फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर बप्पा भूमिक मेरे यूट्यूब चैनल में आपका फिर से स्वागत करता हूँ। आइए आज छोटे छोटे बच्चे यानी इन्फेंट्स या बेबी के बारे में कुछ बताऊंगा आपको। जो दवाइयाँ आप घर में रखने से आपको बाहर बार बार डॉक्टर के पास नहीं जाना पड़ेगा। यूँ तो ये आप किसी डॉक्टर के अंडर सुपरविजन में ही खिलाएं, लेकिन आप इसको घर में रख सकते हैं। अगर आपका बच्चा बार बार ये प्रॉब्लम में फेस कर रहा है तो इसको जरूर इस्तेमाल करें या घर पे रखें। आपका छोटा छोटा बच्चा है, वो बोल नहीं पाता है, लेकिन आपको समझना है उसका सिम्टम क्या है। तो कॉमनली जो तीन चीज छोटे छोटे बच्चों के साथ होता है, उनके बारे में मैं तीन मेडिसिन आपको बताऊंगा। एक है, किसी को अगर बुखार हो गया, मान लीजिए टेम्परेचर आ गया अचानक से, ये बच्चों को देखा जाता है, कभी कभी होता है, तो उसके लिए बेबी फेबोनिल है ये ड्रॉप। ये 15 से 20 बूंद थोड़ा गुनगुना पानी में दिन में 3 से 4 टाइम खिलाएं और कंटिन्यू 3 दिन का इस्तेमाल मिनिमम करें, ताकि बार बार बुखार ना हो उसको। और ये कभी भी आप दे सकते हैं, जैसे एलोपैथिक में पैरासीटामोल हम लोग इस्तेमाल करते हैं, आप लोग करते हैं, वैसे ही होम्योपैथी में फेबिनॉल ये बच्चों के लिए बनाया गया है। कॉम्प्लेक्स मेडिसिन है, बहुत अच्छी दवाई है और 15-20 मिनट में आपका जो टेम्परेचर है वो डाउन हो जाएगा। तो ये रखें बेबी फेबोनिल। ये इमराई चौधरी कंपनी की है, कोलकाता की कंपनी है, इमराई चौधरी एंड कंपनी। इसका और दो दवाई मैं आपको बताऊंगा आज के इस छोटे से वीडियो में। एक है बेबी कॉफ ड्रॉप। अगर किसी को सर्दी खांसी हो जाए, छोटा बच्चों को, इसको भी 15 बूंद दिन में 4 टाइम लेना है, थोड़ा गुनगुना पानी में, सुबह दोपहर शाम रात, थोड़ा गुनगुना पानी में। खाने के तुरंत बाद, दूध पीने के तुरंत बाद दे सकते हैं, पहले भी दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। छोटा बच्चा है, लेकिन जब भी दवाई दे गुनगुना पानी में दे बच्चों को, ये बहुत अच्छा लगता है उन लोगों को। और कॉफ हो या सर्दी हो, दोनों में ही ये बेबी कॉफ ड्रॉप काम करती है। ये भी इमराई चौधरी कंपनी की है, एक बार फिर से देख लीजिए, बेबी कॉफ ड्रॉप, इमराई चौधरी कंपनी। और तीसरा जो दवाई मैं आपको बताने जा रहा हूँ इस वीडियो में, वो है बेबी एपिटोल ड्रॉप। क्योंकि बच्चे लोग ज़्यादातर खाने का जो उन लोगों का रुचि होता है, या जो खाने का उन लोगों का चाह होता है, वो कम हो जाता है। बहुत बच्चों को देखा जाता है, यूँ तो बच्चों का जो मदर है, मम्मी है, उनके नज़र में जितना भी बच्चा खाए कम ही होता है, लेकिन फिर भी किसी किसी बच्चे को देखा जाता है वो कम खा रहा है। इससे क्या होता है, उसका ग्रोथ ठीक से नहीं होगा। इसके लिए ये बनाया है बेबी एपिटोल। ये बहुत अच्छी दवाई है, ये भी इमराई चौधरी कंपनी की है। ये 15 से 20 बूंद दिन में 3 टाइम दे, खाने से पहले, जब भी देना है दूध पिलाने या खाना खाने के पहले दे, आधा घंटा पहले। तो ये 3 दवाई जो मैंने आपको इस सेक्शन में बताया, ये खासकर छोटे बच्चों के लिए ही है। 2 साल से नीचे का जो बच्चा है उनको ये दवाई दे। इसके ऊपर अगर है तो उसके लिए अलग से दवाई है, अलग पेटेंट है, अलग डाइल्यूशन है। तो ये 3 दवाई जो मैंने आपको बताया, एक है बेबी फेबोनिल बुखार के लिए, अगर उसका टेम्परेचर रहे, उसके लिए दिन में 3 टाइम या 4 टाइम खिलाए। बेबी कॉफ ठंडा, सर्दी या खांसी दोनों में ये काम करती है, ये भी 3 से 4 टाइम दे, 15 से 20 बूंद दिन में 3 टाइम या 4 टाइम। और बेबी एपिटोल ये 3 टाइम ही देना है, लेकिन खाने से पहले देना है। और तीनों दवाई गुनगुना पानी में मिला के दे। इससे आपका बच्चा जो है स्वस्थ रहेगा। और ये छोटे छोटे प्रॉब्लम के लिए आपको बार बार डॉक्टर के पास जाना नहीं पड़ेगा, ये आप खुद भी खिला सकते हैं। अगर किसी को जानकारी चाहिए कुछ डोजेज के बारे में, बच्चा छोटा या बड़ा है या कम है, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं जवाब दे दूंगा आपको। और आशा करता हूँ ये छोटे बच्चों को लिए जो मैंने वीडियो बनाया है, ये आपको फ़ायदा पहुँचाएगी। कि लगभग हर घर में छोटा बच्चा रहता ही है, किसी का ना किसी का, तो ये बहुत कॉमन चीज़ है। आशा करता हूँ इस टाइप का वीडियो मैं नेक्स्ट टाइम और भी लाऊंगा, छोटे छोटे बच्चों के ऊपर बनाया हुआ वीडियो। अपना बहुत ख्याल रखें और अपनी फैमिली मेंबर, हर मेंबर का बहुत ख्याल रखें, और खासकर अपने बच्चों का और ओल्ड एज जो भी है माता पिता, उनका बहुत ख्याल रखें। क्योंकि हर सीजन में उन लोगों को प्रॉब्लम हो सकता है, उसका ख्याल अगर रखेंगे, केयर करेंगे, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और अगर नया सब्सक्राइबर हैं आप, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर जरूर कर दें, ये बहुत ज़रूरी है मेरे लिए। और मिलता हूँ एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और शुक्रिया। नमस्ते।